हेलो, मेरा नाम है आरती। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ एलजी की साइड बाय साइड ब्लैक मिरर फिनिशिंग के साथ। तो ये आपका फ्रीजर सेक्शन है, ये आपका फ्रिज सेक्शन है। इसमें आपको मिल रहा है डोर कूलिंग प्लस। छोटी वीडियो बनानी है तो मैं शॉर्ट में बताऊंगी। डोर कूलिंग प्लस मिल रहा है, हाइजीनिक फ्रेश मिल रहा है, ये आइस रिमूवर है, ये आपका फ्रिज सेक्शन है, फ्रीजर सेक्शन है। इसमें दो सीरीज है, एक कन्वर्टेबल एक विदाउट कन्वर्टेबल, बट आप पे डिपेंड करता है आपको कौन सा चाहिए। एंड मैं बताया कि आपको कन्वर्टेबल वाईफाई कन्वर्टेबल है। लुक जो है ये 4 डोर में है, लेकिन ये आपको मिलेगा 2 डोर विद साइड बाय साइड। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।